मेरे पास FZS वर्जन 4 बाइक है। और बाइक का एक चीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं, ये जो फ्रंट स्पॉकेट का सापट जो लगा रहता है, जिसमें फ्रंट स्पॉकेट लगा रहता है, ये सापट का दांता जो है ना बार बार कट जाता है। चेन स्पॉकेट सही रहता है, सापट का दांता स्लिप कर जाता है, जिसकी वजह से गियर लगाने के बाद सापट मूव करता है लेकिन रियर व्हील मूव नहीं करता। और सापट कट गया था और सापट को रिप्लेस करने के लिए उस बाइक का क्लाइंट एंड कस्टमर है, वो फुल इंजन को ओपन करवाया था। अब कहाँ ओपन करवाया नहीं करवाया वो तो मुझे नहीं पता है, बट अभी बाइक का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट है। लेकिन फुल इंजन ओपन करके सापट तो रिप्लेस हो गया, लेकिन इंजन में एक गटर जैसा साउंड आ रहा है। आपको थोड़ा हम साउंड सुना रहे हैं, देखिए टक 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 एक आवाज आ रहा है। इंजन से किस तरह से टन टन का काफी ज्यादा नॉइज आ रहा है। अब हो सकता है बाइक का फुल इंजन ओपन करके तो सापट रिप्लेस किया। अब इंजन ओपन करने के बाद यहाँ पे क्रैंक बैलेंसिंग के लिए 2 पिनियन लगा रहता है। टाइमिंग एक दांता भी थोड़ा बहुत आउट होगा तो भी ऐसा टन टन का साउंड आएगा। दूसरा प्रॉब्लम ये आ जाता है, यामाहा के बाइक में 99% बाइक में देखते हैं कि एक सेल्फ वन वे क्लच लगा है मैग्नेट के ऊपर, सेल्फ बैरिंग, उसके ऊपर टोटल 3 ठो 6 mm का या 8 mm का एल की बोल्ट दिया रहता है। अगर एल की बोल्ट भी ढीला हो जाएगा तो भी टक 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 का नॉइज आएगा। और ये इंजन सिर्फ और सिर्फ 2 रोज पहले असेंबल किया गया है। अब देखते हैं इसको ओपन करके। सबसे फर्स्ट टाइम तो हम ओपन करेंगे बाइक का क्लच चैम्बर, ब्रांड न्यू लगा। कितना कस्टमर है जो सापट से परेशान है, एक बार हमें कमेंट करके बतलाइए। सापट खराब होने की वजह से बाइक का फुल इंजन ओपन करके सापट तो रिप्लेस कर दिया, क्योंकि मेन चैम्बर में गियर बॉक्स का ये सापट है, जो उसको हम लोग काउंटर साफ्ट या फ्रंट स्पॉकेट साफ्ट बोल सकते हैं। टक टक का जो साउंड आ रहा था, इसके लिए बैक का मैग्नेट साइड से मैग्नेट कवर असेंबल ओपन किया है, मैग्नेट बाहर निकाले। और यह है सेल्फ वन वे जो सेल्फ बैरिंग है। तो देखिए ये अगर ढीला हो जाएगा ना, ये 5 mm एल की बोल्ट, तो भी इंजन से टक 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 का नॉइज आते रहता है और जैसे लग रहा है कि क्रैंक ढॉक है। लेकिन अब ये बोल्ट को अभी हम चेकअप नहीं किया, तो बोल्ट को चेकअप करेंगे। और दूसरा जो एक कस्टमर मुझे प्रॉब्लम बताया है, क्योंकि शायद साउंड जो आ रहा था क्लच चैम्बर से आ रहा था। और यहाँ पे देखिए एक वार्सल लगा है, एक वार्सल यहाँ पे जो डीपीडी पिनियन के ऊपर। और यही है टाइमिंग स्पॉकेट, जो क्रैंक वेट क्रैंक बैलेंसर यही है। और यहाँ पे एक टाइमिंग दिया रहता है। और ये इसका पिनियन है ना, इसके पीछे भी एक वार्सल रहती है। ये वार्सल यहीं पे 2 डाल दिया था और ये बिना वार्सल का फिट करके इंजन को स्टार्ट किया, तो उस टाइम इंजन से गटर जैसा साउंड आ रहा था, जो कस्टमर का कहना अजीब सा साउंड आ रहा था, जैसे लग रहा था कि चैम्बर फट जाएगा। लेकिन ओपन करके दोबारा उसको सही किया तो साउंड तो रिमूव हुआ, लेकिन 100% साउंड रिमूव नहीं हुआ। 100% साउंड क्यों नहीं रिमूव हुआ, जो टक टक का साउंड आ रहा है, वो यहाँ पे आपको हम एक चीज लाइव प्रूफ दिखा रहे हैं। क्रैंक वेट का बैलेंसर पिनियन है, इसके ऊपर देखिए ये दांता जो है ना, इसका दांता थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे एक स्क्रैच है, बैंड आ गया, देख रहे सभी दांता में। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है जो टनटनाहट का घटघटाहट का जो थोड़ा साउंड आ रहा है, वो दांता बैंड होने की वजह से साउंड आ रहा है, क्योंकि इसमें हुआ टकराहट होने की वजह से। क्रैंक वाला पिनियन तो सही है, लेकिन वेट वाला बुलेट बैलेंसर वाला जो पिनियन है, ये पिनियन के अंदर हुआ क्या कि इसका दांता एक एक करके चटक गया है, रिप्लेस होगा या क्या इसका टर्म कंडीशन है, डिटेल में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे भाई। क्योंकि इंजन से गटर जैसी साउंड अभी भी आ रहा है थोड़ा थोड़ा, पहले तो ज्यादा आ रहा था लेकिन अभी कम आ रहा है जब से वार्सल को सेटिंग करवाया है। और एक कस्टमर ना यहाँ से नहीं बल्कि साहर घाट से आया है, साहर घाट बेनीपुर से आया है। गाइस देखिए सभी पार्ट को यहाँ पे हम ओपन किए भाई, और देख के मुझे इतना गुस्सा आ रहा है कि क्या ही आप लोगों के साथ शेयर करें। और ये क्रैंक वेट को जब बैलेंसर बोल्ट क्या करते हैं, यहाँ पे इस तरह से बोल्ट रख के नट को टाइट कर देते हैं, इस तरह से बोल्ट रख के, या यहाँ पे बोल्ट रख दिए कोई, नट को टाइट कर दिए। नट तो हमारा टाइट हो जाता है, लेकिन नुकसान होता है कस्टमर का, जो कि अभी पिनियन का बैंड बजा पड़ा है। चलिए इसका दांता जो है ना, ये आगे की तरफ से देखिए, बोल्ट यहाँ पे जो कुछ इस तरह से बोल्ट डाल के टाइट किया है। एक यहाँ पे दांता इसका चटका हुआ है, तो 2 बार इसको ओपन किया। एक दांता यहाँ पे थोड़ा बेंड है, दूसरा दांता यहाँ पे बेंड है, 2 जगह हम देखें, एक यहाँ पे थोड़ा बेंड है, एक यहाँ पे दांता इसका दबा हुआ, तीसरा दांता एक और देखते, एक यहाँ पे देखिए, एक यहाँ पे एक्सक्रेच है, शायद आपको कैमरा में दिख रहा होगा, एक एक्सक्रेच यहाँ पे देख लीजिए, एक एक्सक्रेच यहाँ पे दिख रहा है सामने में, आपको नहीं दिख रहा है ना, दिख जाएगा भाई, थोड़ा गौर से देखिए आप लोग। ये एक्सक्रेच एक दिख रहा है, ये तीसरा एक्सक्रेच ये है, एक स्क्रेच यहाँ पे है जो कि आपको साफ साफ कैमरा में दिख रहा है। यही तीनों एक्सक्रेच इस तरह से बोल्ट डाल के आपको इंजन टाइट करने का नतीजा आप देख लिए। काम आप लोग किए, अभी भुगतना किसको पड़ रहा है, कस्टमर को भाई।
जो इतना दूर से आया सहार घाट बेनीपट्टी से बाइक लेकर के, और एक बोल्ट डाल के इस पिनियन को टाइट करने से कस्टमर को कितना दुखी हो रहा है कि बोल रहा है भैया पहले इंजन में टकटकी साउंड नहीं था, सापट रिप्लेस करवाए, टकटकी साउंड आ गया। अब इसका दो रीजन है। फर्स्ट रीजन, या तो पिनियन असेंबल रिप्लेस करें, या नहीं तो बाइक को 200-250 किलोमीटर जब ड्राइव होगा बाइक तो घिसते घिसते ये जो दग्गी है ना, चलते चलते दग्गी घिसेगा, घिस के जैसी बाकी दांता है उस तरह से दग्गी प्लेन हो जाएगा। उसके बाद ये थोड़ा टकटकी का साउंड है वो रिमूव होगा। तो आप लोग को मैं यही सजेस्ट कर रहा हूं भाई, किसी के साथ कभी भी आप कोई भी चाहे हाउसिंग बोल्ट टाइट करें, चाहे मैग्नेट बोल्ट टाइट करें, क्रैंक वेट का बैलेंसर टाइट कर रहे हैं, कभी भी आप लोग इसके अंदर इस तरह से भाई बोल्ट डाल के नहीं टाइट कीजिए, नहीं हाउसिंग के पास इस तरह से बोल्ट डाल के टाइट कीजिए। प्रॉपर इसका प्रोफेशनल टूल आता है, स्पोर्ट बाइक का काम कर रहे हैं, प्रोफेशनल टूल से काम कीजिए, नहीं तो मशीन से ना टाइट कीजिए, बनेगा। तो भाई पिनियन अभी रिप्लेस करना नहीं है, नॉर्मल अभी इसी पे सेटिंग करना है। चलिए सबसे फर्स्ट इसका टाइमिंग सेट करने के लिए क्रैंक को आपको टॉप पोजीशन करना है। ये लॉक देखिए, पिनियन सेटिंग करके लॉक यहाँ पर डाल दिए। वार्सल इसको पीछे से एक वार्सल आएगा प्लेन, इनको तो हम सेटिंग कर लिए, दोनों ये पंचिंग सामने है। ये लॉक हमने यहाँ पे डाल के सेटिंग कर दिया। अब क्या करना है, बिल्कुल छोटा सा जो लॉक है इस लॉक को यहाँ पे डालना है। तो लॉक को डालने के लिए क्रैंक बैलेंसर को पहले आपको लेफ्ट राइट करके इसको मूव कर देते हैं। अब इसके अंदर एक छोटा सा लॉक जो है, बिल्कुल देखिए दोनों लॉक को हमने टाइमिंग को परफेक्ट सेटिंग करके कुछ इस तरह से इंस्टॉल कर दिए। भाई ये दोनों में से कोई पिनियन अभी हम रिप्लेस नहीं किया है, देखते हैं स्टार्ट करके क्या रिजल्ट आता है। इस तरह से वार्सल जाएगा, किसी को भी ख़राब लगेगा भाई, कहीं पे भी पैसा दे के काम नहीं बन पाता है तो भाई किसी कस्टमर को भी ख़राब लगते रहता है। अब इसके ऊपर से ये वार्सल आएगा यहाँ पे, और इसमें गोटी रिंच इस तरह से फिट कर नट ढीला किया, टाइट करना है। यहाँ पे बोल्ट डाल दिया, यूं इस तरह से रिंच लगा टाइट किया। ये बोल्ट डालने के बाद होगा क्या, इसका दांता जो है ना 100 में 100% दबेगा प्रेशर पड़ने की वजह से। दांता इसका चटक गया, तो वही दांता चटकने की वजह से अभी क्या हुआ, इतना भारी लॉस लग गया कस्टमर को। देखिए सभी पार्ट को सेटिंग कर लिया। यहाँ पे हम नया गैस की डाल दिए हैं। एक बार सोचे क्लच चैम्बर फिट करने, थोड़ा आपको साउंड सुना रहे हैं किस तरह से हेलीकॉप्टर गटर जैसा साउंड आ रहा है। चलिए इग्निशन ऑन है, थोड़ा हम स्टार्ट किए हैं बाइक को, अब साउंड थोड़ा आप लोग सुन लीजिए। स्टार्ट कीजिए तो करकराहट का साउंड आ रहा है। करकराहट का साउंड आने का एक ही रीजन है, वो है सिर्फ और सिर्फ एक ये मैकेनिक का लापरवाही। इस तरह से बोल्ट डाल के नट को टाइट करने से, खोलने से, क्रैंक वाले पिनियन नट को ओपन करने से, खोलने की वजह से इसका दांता दब गया है लोड पड़ने की वजह से, और दांता थोड़ा बेंड हो गया, जिसकी वजह से दांता में प्रॉपर गैपिंग आ रहा है, प्रॉपर बैठ नहीं रहा है, जिसकी वजह गड़गड़ाहट का साउंड आ रहा है। कभी भी आप लोग आफ्टर मार्केट बाइक को ओपन करवाते हैं, मैं भी आफ्टर मार्केट में गैरेज चला रहा हूँ, ऐसा नहीं मैं किसी का बुराई कर रहा हूँ, बट आफ्टर मार्केट ओपन करवा रहे हैं थोड़ा सोच समझ के ओपन करवाए। जिसके पास प्रॉपर टूल है उसके पास ओपन करवाइए, नहीं तो ओपन करवाने की कोई भी भाई जरूरत नहीं है। एक गलती की वजह से एक ये 5 से 6 रुपया का बोल्ट, 2 से 3 हज़ार का नुकसान। सेंटर से पता कि पिनियन अवेलेबल नहीं था, पिनियन आएगा उसके बाद ही रिप्लेस करेंगे। गाइस देखिए बाइक का काम तो मेरा फाइनल कंप्लीट हो गया, लेकिन जो टकटकी का साउंड था वो अभी भी साउंड रिमूव नहीं हुआ। इसलिए नहीं हुआ कि बाइक का जब तक वो दोनों पिनियन एक साथ रिप्लेस नहीं करेगा तब तक ये साउंड जो है ना रिमूव नहीं होगा। और बात कर ले तो पिनियन रिप्लेसमेंट का बहुत जल्द वीडियो आ जाएगा, तब तक चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिए।